हॉर्न के अंदर क्या होता है जो इतनी तेज आवाज निकालता है, आइए हम आपको बताते हैं। पहली बात है कि इसमें कोई इलेक्ट्रिक उपकरण का उपयोग नहीं होता है। तो फिर आप सोच रहे होंगे कि फिर बजता कैसे है। हम आपको बताते हैं। लोगों के अंदर एक प्रेशर टैंक होता है जिससे एयर प्रेशर एक पाइप के द्वारा इस हॉर्न तक जोड़ा जाता है। जब लोको पायलट के द्वारा बटन दबाया जाता है तब हवा का प्रेशर रिलीज होता है और हॉर्न तेजी से आवाज निकालता है। इसके अंदर एक एक डायफ्राम यानी पतली मेटल प्लेट होती है, दो नोजल, तीन रेजोनेटर चैम्बर। जब तेज हवा अंदर जाती है डायफ्राम तेजी से कंपन करता है। कंपन से ध्वनि तरंग यानी साउंड वेव्स बनती हैं। रेजोनेटर उस आवाज को एम्प्लीफाई करता है, इसलिए आवाज बहुत तेज होती है। दोस्तों, यदि आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज आप चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और लाइक करें। धन्यवाद।